गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ऑनलाइन लेक्चर की इस सीरीज़ में आपका फिर से स्वागत है। मेरे पिछले दो लेक्चर में हम बैक्टीरियल सेल के बारे में डिस्कस कर रहे थे और इस दौरान मैंने बैक्टीरियल कोशिका के बैक्टीरियल सेल के विभिन्न कंपोनेंट्स जो हैं उनको कवर किया था, जिसमें इम्पॉर्टेंट फ्लैजिलम, फिम्ब्रे, कैप्स्यूल, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन। यहाँ तक हम अपने पिछले दो लेक्चर में कंप्लीट कर चुके हैं। अब मैं आज से अपना नेक्स्ट जो आज का जो लेक्चर है उसमें जो बचे हुए सेल मेम्ब्रेन के बैक्टीरियल सेल के जो कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करूँगी। मायसेल्फ डॉक्टर कृष्णा मिश्रा, एसोसिएट प्रोफेसर जूलॉजी, सम्राट पृथ्वीराज चौहान, राजकीय महाविद्यालय अजमेर। आज हम मीजोसोम्स से स्टार्ट करेंगे। मीजोसोम क्या होते हैं, इसके बाद हम इंटरनल मेम्ब्रेन सिस्टम पर आएंगे, फिर राइबोसोम के बारे में बात करेंगे और ये देखेंगे कि बैक्टीरियल राइबोसोम्स कैसे होते हैं और ये किस प्रकार से यूकैरियोटिक सेल के राइबोसोम से डिफरेंट होते हैं। देन वी विल डिस्कस अबाउट द स्टोरेज ग्रेन्यूल ऑफ बैक्टीरियल सेल। आफ्टर दैट फोटोसिंथेटिक एपरेटस ऑफ बैक्टीरिया एंड इन द लास्ट वी विल डिस्कस अबाउट द न्यूक्लियस ऑफ बैक्टीरियल सेल। सो लेट अस स्टार्ट विद द मीजोसोम्स। इन मैनी बैक्टीरिया स्पेशली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया the cell membrane it becomes invaginated and folded to form structures called mesosomes. The mesosomes, they were formerly thought to be equivalent to mitochondria of higher cells. They were believed to be the centers of respiratory activities. However, it has been shown that mesosomes, they are not analogous to mitochondria as they do not have an outer membrane. इनके अंदर outer membrane नहीं होती है, इसलिए ये mitochondria के analogous नहीं हो सकते। Moreover, respiratory enzymes, they have been shown to occur throughout the cell membrane. The mesosome, they consist of an invaginated cell membrane with many vesicles, tubules and lamellar holes filling the invagination. The mesosomes, they are particularly well developed in bacilli. Their lipid composition is similar to that of the cell membrane, but their protein it differs. Cell membrane के lipids जो हैं वो mesosomes के lipids से similar होते हैं, लेकिन जो proteins होते हैं they are different. Many functions have been suggested for the mesosomes. They are thought to increase the surface area for transporting system of cell. What is the function of mesosome? That it increase the surface area for the transporting system of the cell. Second, mesosome, they are often found attached to the nucleoid. It has therefore been suggested that they play an important role in the replication of DNA during the cell division. Second function kya hai? Ki ye cell division ke dauran DNA ke replication mein important role play karte hain. They have also been found in the region of the cell membrane where the septum is formed during the cell division. This indicates that they may be involved in septum formation, possibly by synthesizing cell wall polymers. Cell wall polymers bana karke ye septum formation jo hai uske andar help karte hain aur usme ya fir usme involve hote hain. So this one is the structure of mesosomes. Mesosome, here it is a cell wall and they are invaginated from the plasma membrane. These are tubules which are present in mesosomes. Mesosomes ke andar tubules present hoti hain. This one is mesosomal sac. So you can see the structure of mesosome here.
Now we will come to the second part of bacterial cell, that is internal membrane system. There is no definite endoplasmic reticulum in bacteria. Electron micrographs, however, show the presence of an internal membrane system which may be concealed because of densely packed ribosome. इंटरनल मेम्ब्रेन सिस्टम प्रेजेंट होता है जो कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ में दिखता है, लेकिन क्योंकि राइबोसोम्स जो हैं वो काफ़ी डेंसली पैक्ड होते हैं, इसलिए ये क्लियर दिखाई नहीं देता है, छुपा हुआ रहता है. बैक्टीरियल साइटोप्लाज्म जनरली अपीयर्स टू बी लेकिंग इन वैक्यूल्स, बट इट डज नॉट शो द एक्टिव स्ट्रीमिंग मूवमेंट ऑफ यूकैरियोटिक साइटोप्लाज्म. नाउ नेक्स्ट स्ट्रक्चर और ऑर्गेनेल विच इज़ प्रेजेंट इन बैक्टीरियल सेल, इट इज़ द राइबोसोम्स. एंड हियर यू कैन सी द स्ट्रक्चर ऑफ राइबोसोम इन बैक्टीरियल सेल. अ बैक्टीरियल सेल इट कंटेन्स अबाउट 10,000 राइबोसोम्स विच कॉन्स्टिट्यूट अप टू 30% ऑफ द वेट ऑफ द बैक्टीरियम. बैक्टीरिया के वेट का 30% जो है वो राइबोसोम्स के द्वारा बनता है. The ribosomes they contain 30-50% proteins and 50-70% RNA. क्या क्या important होता है इसमें? 30-50% protein present होते हैं and 50-70% RNA. In contrast to the eukaryotic ribosomes, the bacterial ribosomes they do not appear to be attached to the endoplasmic reticulum, but they are found free in cytoplasm. Cytoplasm में ये freely पड़े हुए होते हैं, freely present होते हैं. Their dense packing may, however, mask any attachment to the internal membrane. Bacterial ribosomes they are somewhat smaller than eukaryotic ribosome. दूसरा क्या difference है कि ये यूकैरियोटिक राइबोसोम्स के कंपैरिजन में थोड़े स्मॉलर होते हैं साइज में. दे हैव अ सेडिमेंटेशन कोफिशियंट ऑफ 70S, वाइल यूकैरियोटिक राइबोसोम्स दे हैव अ सेडिमेंटेशन कोफिशियंट ऑफ 80S. द 70S बैक्टीरियल राइबोसोम्स इज मेड अप ऑफ टू सब यूनिट्स, अ स्मॉलर 30S सब यूनिट एंड अ लार्जर 50S सब यूनिट. हियर यू कैन सी the bacterial ribosomes with 70S sedimentation coefficient, and it is constituted by two subunits. One is 50S which is larger, and second one is 30S subunit which is a smaller one. In E. coli, the 30S subunit, it consists of 21 different proteins and 16S ribosomal RNA which make up to 30% of the weight of the bacterium. जो 30S subunit होती है E. coli की, उसमें क्या क्या present होता है? 21 different type के proteins होते हैं और 16S ribosomal RNA इसके अंदर present होता है. Most of the proteins they are basic in nature. जितने भी proteins होती हैं वो nature में basic होती हैं, but some are acidic or neutral. The 50S subunit it is made up of 34 different protein molecules and 2 molecule of ribosomal RNA, one of 23S and another one of 5S. Ribosome function in protein synthesis, they do not act singly but in groups called polyribosomes or polysomes. ये जो bacterial ribosomes होते हैं group के अंदर काम करते हैं और इनको polyribosomes और polysomes कहा जाता है. नाउ नेक्स्ट ऑर्गेनेल, दैट इज स्टोरेज ग्रेन्यूल्स. इन मैनी बैक्टीरिया द साइटोप्लाज्म इट कंटेन्स लार्ज ग्रेन्यूल्स ऑफ स्टोरेज मटीरियल इन बैक्टीरियल सेल्स. दीज सर्व एज स्टोरेज ऑफ एनर्जी एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. दे हैव हाई मॉलिकुलर वेट and can therefore be stored without increasing the osmolarity of cytoplasm. Inka bahut high molecular weight hota hai, isliye inko bina osmolarity jo hai usko disturb kiye bagair ye store kar sakte hain. There are three different type of storage granules in bacteria which is present in cytoplasm.
द नंबर वन इज़ पॉलीमेटाफॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, सेकेंड वन इज़ पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट ग्रेन्यूल एंड थर्ड वन इज़ पॉलीग्लुकागेन ग्रेन्यूल्स। पॉलीमेटाफॉस्फेट PO3 और वॉल्यूटीन ग्रेन्यूल्स, इनको पॉलीमेटाफॉस्फेट ग्रेन्यूल्स को वॉल्यूटीन ग्रेन्यूल्स भी बोला जाता है। दे स्टेन रेडिश वायलेट विद मिथाइलिन ब्लू और टॉल्यूडीन ब्लू। दीज ग्रेन्यूल्स दे आर आल्सो नोन एज मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स, इनको मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स भी कहते हैं। दैट मीन्स पॉलीमेटाफॉस्फेट जो ग्रेन्यूल्स होते हैं इनको वॉल्यूटीन ग्रेन्यूल्स भी कहेंगे और इन्हें हम मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स भी कहते हैं। बिकॉज दे स्टेन विद चेंज इन कलर। इन सम ऑर्गेनिजम्स पॉलीमेटाफॉस्फेट मे सर्व एज एन एनर्जी सोर्स वाइल इन अदर्स इट मे बी प्राइमरली अ सोर्स ऑफ फॉस्फेट। सेकेंड वन इज सेकेंड स्टोरेज ग्रेन्यूल दैट इज प्रेजेंट इन बैक्टीरिया। इट इज़ नोन एज पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट, अ ग्रेन्यूलर एनर्जी रिजर्व कंपाउंड। वॉट इज दिस? दिस इज अ ग्रेन्यूलर एनर्जी रिजर्व कंपाउंड विच इज प्रेजेंट इन सेवरल बैक्टीरिया। द ग्रेन्यूल्स ऑफ दिस सब्सटेंस दे स्टेन विद सूडान ब्लैक। सूडान ब्लैक से ये स्टेन होते हैं एंड दे वर देयर फोर फॉर्मली कॉल्ड लिपिड ग्रेन्यूल्स। क्यों बोलते थे इनको लिपिड ग्रेन्यूल्स? क्योंकि ये सूडान डाई से स्टेन होते हैं। बट दे आर इनफैक्ट पॉली एक्टाइड्स, वास्तव में ये पॉली एक्टाइड्स होते हैं। थर्ड स्टोरेज ग्रेन्यूल दे आर पॉलीग्लुकागोन ग्रेन्यूल्स। पॉलीग्लुकागोन ग्रेन्यूल्स दे स्टेन ब्लू, रेडिश ब्लू और ब्राउन विद आयोडीन आर फाउंड इन मैनी बैक्टीरिया। पॉलीग्लुकागोन आर ब्रांच्ड मॉलिक्यूल विच रिजेंबल इन स्ट्रक्चर ग्लाइकोजन ऑफ मैमेलियन लिवर। दिस वन इज द डायग्राम विच इज शोइंग द पॉली बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट ग्रेन्यूल्स ऑफ बैक्टीरियल सेल्स। नेक्स्ट वन इज फोटोसिंथेटिक apparatus of bacterial cell. The basic unit of photosynthetic apparatus is a membranous sac which is known as thylakoid. In the green sulfur bacteria Chlorobium, the photosynthetic apparatus consists of membrane bound vesicle. They are not connected with the plasma membrane. But in purple sulfur bacteria Chromatium, इट इज़ एन एक्सटेंशन ऑफ द प्लाज्मा मैम्ब्रेन। दोनों बैक्टीरिया में क्या डिफरेंस होता है कि इसके अंदर जो क्लोरोबियम होता है वो मैम्ब्रेन बाउंड वेसिकल होता है और ये प्लाज्मा मैम्ब्रेन से कनेक्टेड नहीं होता है। वेयर इज इन पर्पल सल्फर बैक्टीरिया क्रोमेटियम इट इज़ प्रेजेंट और इट इज़ एन एक्सटेंशन ऑफ प्लाज्मा मैम्ब्रेन। प्रिमिटिव फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया दे कंटेन स्मॉल वेसिकल्स विच आर नोन एज क्रोमेटोफोर्स। The chromatophore is roughly spherical in shape and it has a diameter of about 300 angstrom. की डायग्राम डायमीटर 300 angstrom होती है। Chromatophores contains all the pigments and enzymes necessary for photosynthesis. It is composed of protein and lipid along with the photosynthetic pigment bacteriochlorophyll. Accessory pigment in the form of carotenoids, enzymes and carriers of electron transport chain like cytochrome and dioxins. तो ये सब जो हैं वो क्रोमेटोफोर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। क्या क्या प्रेजेंट होते हैं? एक तो इसमें प्रोटीन्स और लिपिड्स होते हैं, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो कि क्लोरोफिल होता है बैक्टीरिया का, बैक्टीरियो क्लोरोफिल। इसके अतिरिक्त एसेसरी पिगमेंट्स जो हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं और ये एसेसरी पिगमेंट्स जो हैं कैरेटिनॉइड्स के फॉर्म में होते हैं। एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स को के कैरियर्स जैसे कि साइटोक्रोम्स और डॉक्सिन्स जो हैं वो भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया दे आर ऑफ टू टाइप्स।
दो तरीके के होते हैं, ग्रीन बैक्टीरिया एंड पर्पल बैक्टीरिया। इन ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया द रिएक्शन सेंटर पिगमेंट्स आर क्लोरोबियम, जैसा कि हम ऊपर बात कर चुके हैं क्लोरोबियम होता है, दैट इज़ क्लोरोफिल 650 बैक्टीरियो क्लोरोफिल सी एंड 66 O बैक्टीरियो 660 बैक्टीरियो क्लोरोफिल डी एंड स्मॉल अमाउंट ऑफ बैक्टीरियो क्लोरोफिल ए। तीन तरीके के इसके अंदर बैक्टीरियो क्लोरोफिल होते हैं, बैक्टीरियो क्लोरोफिल सी डी एंड ए। वेयर इज पर्पल फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, इट कंटेन्स मेनली बैक्टीरियो क्लोरोफिल ए एंड आल्सो अप्रिशिएबल अमाउंट ऑफ बैक्टीरियो क्लोरोफिल बी। इसमें केवल बी और ए प्रेजेंट होते हैं, डी इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस डिफरेंस इन सर्टेन रेस्पेक्ट फ्रॉम द फोटोसिंथेसिस इन ग्रीन प्लांट, एंड व्हाट आर दीज डिफरेंसेस। द क्लोरोप्लास्ट ऑफ ग्रीन प्लांट्स इट इज़ हाईली ऑर्गेनाइज्ड, व्हाइल द फोटोसिंथेटिक एपरेटस ऑफ बैक्टीरिया इट इज़ कंपैरेटिवली वेरी सिंपल। इन ग्रीन प्लांट्स द थाइलेकोइड्स दे आर ऑर्गेनाइज इन टू ग्रेना विच आर कनेक्टेड बाय इंटर ग्रेना। इन बैक्टीरिया द थाइलेकोइड्स रिमेन्स अ प्रिमिटिव सैक द क्रोमेटोफोर्स। इन ग्रीन प्लांट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट फोटोसिंथेटिक पिगमेंट इज क्लोरोफिल ए, वाइल इन बैक्टीरिया इट इज क्लोरोफिल बी। बैक्टीरिया फेरोडॉक्सिन has a molecular weight of about 5000 and it contains 4 to 7 iron atoms held in position by the sulfhydryl groups of cysteine. The ferredoxin of plant chloroplast, it is larger molecule with a molecular weight of 13000 and it has only 2 iron atoms. तो ये जो है दोनों के जो ferredoxin होते हैं उनके अंदर difference होता है बैक्टीरिया के और प्लांट्स के अंदर। मॉलिकुलर वेट जो है बैक्टीरिया में काफ़ी कम होता है, प्लांट्स के अंदर मॉलिकुलर वेट इस मॉलिक्यूल का 13000 होता है। बैक्टीरिया के अंदर आयरन के एटम्स होते हैं 4 to 7, जबकि इसके अंदर केवल 2 आयरन एटम्स प्रेजेंट होते हैं प्लांट्स के अंदर। इन फोटोसिंथेटिक ग्रीन प्लांट्स द अल्टीमेट इलेक्ट्रॉन डोनर इज वाटर एंड देयरफॉर ऑक्सीजन इज इवॉल्व्ड, क्योंकि इसमें अल्टीमेट डोनर इलेक्ट्रॉन का वाटर होता है, इसलिए फाइनली ऑक्सीजन बनती है। बट इन बैक्टीरिया द अल्टीमेट इलेक्ट्रॉन डोनर इज सम कंपाउंड अदर देन वाटर, एग्जांपल H2S। दस बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस इट नेवर रिलीज ऑक्सीजन। क्यों ऑक्सीजन रिलीज नहीं होती है? क्योंकि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन डोनर जो है वो वाटर के अलावा दूसरे कंपाउंड्स होते हैं, जबकि प्लांट्स के अंदर वाटर जो है मेन कंपाउंड होता है। तो प्लांट्स में ऑक्सीजन इवॉल्व होगी और इसके अंदर बैक्टीरिया के अंदर ऑक्सीजन जो है कभी भी रिलीज नहीं होती है। नेक्स्ट द इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल, इट इज़ न्यूक्लियोइड और न्यूक्लियस। इन यूकैरियोट्स द न्यूक्लियस इज बाउंडेड बाय न्यूक्लियर एनवलप। The DNA of bacteria, it is however not enclosed within a nuclear envelope and is hence known as nucleoid or chromatin body. क्यों बोलते हैं इसको nucleoid? क्योंकि इसके चारों तरफ nuclear membrane present नहीं होती है। The nucleoid consists of a single large DNA double helix which has been shown in to be circular in several bacteria. This is the diagram of bacterial cell and here you can see this one, it is bacterial DNA and this bacterial DNA it is not bounded with the this bacterial DNA it is not bounded with the nuclear membrane, that's why it is known as nucleoid. In most bacilli two or more nuclei may be seen, since nuclear division preceded cell division. The DNA ring is highly folded and it is attached to the plasma membrane at one point. In addition to the four usual bases adenine, guanine, thymine and cytosine bacterial DNA, it also contains a small amount of methylated bases, for example 6 methyl amino
प्यूरीन एंड 5-मिथाइल साइटोसिन। जो नॉर्मल 4 बेसेस होते हैं उनके अलावा उसके अतिरिक्त बैक्टीरियल डीएनए के अंदर दूसरे मिथाइलेटेड बेसेस भी प्रेजेंट होते हैं, और इसमें 6-मिथाइल अमीनोप्यूरीन और 5-मिथाइल साइटोसिन जो हैं वो एग्जाम्पल हैं। द बैक्टीरियल डीएनए इट इज़ यूजुअली कॉल्ड क्रोमोजोम। इट हाउएवर डिफर्स फ्रॉम द क्रोमोजोम ऑफ हायर यूकैरियोट्स वेयर द डीएनए इट इज़ एसोसिएटेड विद हिस्टोन प्रोटीन। यूकैरियोट्स में क्या होता है कि डीएनए जो है वो हिस्टोन प्रोटीन से एसोसिएटेड होता है, जबकि बैक्टीरिया के अंदर डीएनए हिस्टोन प्रोटीन से एसोसिएट नहीं होता है। बैक्टीरियल क्रोमोजोम डू नॉट शो एविडेंस ऑफ पोसेसिंग हिस्टोन ऑल्दो रिप्रेशर प्रोटीन्स दे आर अटैच्ड टू द डीएनए। इट हैज़ बीन एस्टिमेटेड दैट डीएनए ऑफ ई कोलाई इट हैज़ अ टोटल लेंथ ऑफ अबाउट 1 mm, जो टोटल लेंथ है 1 mm होती है, एंड इट हैज़ अबाउट 5,000 जीन्स विच कोड फॉर अबाउट 2,000 डिफरेंट एंजाइम। इन एडिशन टू द सर्कुलर डीएनए क्रोमोजोम अ स्मॉल अमाउंट ऑफ सब्सिडियरी एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल डीएनए इट इज आल्सो प्रेजेंट इन बैक्टीरिया इन द फॉर्म ऑफ प्लाज्मिड्स ऑफ एपिजोम्स। प्लाज्मिड्स दे आर सर्कुलर डीएनए डुप्लेक्सेस अटैच्ड टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड दे आर कैपेबल ऑफ ऑटोनोमस एप्लीकेशन। दे आर हाउएवर नॉट असेंशियल फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ बैक्टीरियम। प्लाज्मिड डीएनए कैन बी पार्टली और होली इनकॉर्पोरेटेड टू द क्रोमोसोमल डीएनए। सो दिस वॉज ऑल अबाउट बैक्टीरियल सेल। नेक्स्ट वी विल